साइंसी नुक्ता नज़र से बिल्ली के बच्चों के बारे में 3 दिलकश और दिलचस्प जिस्मानी हक़ाइक़ ये हैं। 1. वज़न। नौज़ाइदा बिल्ली के बच्चों का वज़न तकरीबन 3 से 4 आउंस (120 ग्राम) होता है। उनका अंडरस्कोर वज़न तेज़ी से बढ़ता है, पहले हफ्ते में उनका पैदाइशी वज़न दोगुना हो जाता है। 2. ऊँखी। बिल्ली के बच्चे ऊँखी बंद पैदा होते हैं। वो इन्हें 7 से 10 दिन की उम्र में खोलना शुरू कर देते हैं। इनकी ऊँखें शुरू में नीली होती हैं, लेकिन बालिग होते ही उनका रंग बदल सकता है। 3. खाल। बिल्ली के बच्चे नरम तेज़ खाल के मोटे कोट के साथ पैदा होते हैं। ये अंडर कोट उनके जिस्म के दर्जा हरारत को मुनज़्ज़म करने में मदद करता है।